अच्छा, हमने अब सुबह जाना है लाहौर और मैंने बाइक के लिए जो है ना एक चार्जर लिया मोबाइल के लिए, ताकि हम जो है ना बाइक हमारा प्रॉब्लम ना करे मोबाइल जो है चार्जिंग के लिए। तो ये 1200 से मार्केट में मिल गया मुझे, जो बैटरी के साथ ही कनेक्ट हो जाता है और ये देखें इस तरह चार्जिंग करने लग जाता है। तो ये हमने इसको यहाँ से चार्ज करना शुरू कर दिया और हम यहाँ से निकल पड़े बहावलपुर से लाहौर के लिए। सुबह के 5:30 बज रहे थे और अब हम नेशनल हाईवे के ऊपर पहुंच गए लाहौर के लिए, खानेवाल रोड पे। अब हम खानेवाल पहुंच गए। यहाँ से फिर हमने थोड़ा सा रेस्ट किया, बेकरी के ऊपर हम रुके थोड़ी देर के लिए। फिर हमने जो है नान चावल चने खाए। ये बाज़ार था खानेवाल का और यहाँ तकरीबन हम 10 से 15 मिनट रुके। देखें सारा बंद था, तो तकरीबन 7:30 बज रहे थे। यहाँ पर बच्चे जो है वो स्कूल के लिए जा रहे थे, पेरेंट्स अपने छोड़ने के लिए बच्चों को। फिर हमने कहा यार लेट हो जाएंगे, हम वहाँ से निकले और हमने ये खानेवाल से यहाँ हम एग्जिट हो गए। फिर हम रास्ते में रुके एक जगह हाईवे के ऊपर ही। मैंने कहा चलो यहाँ थोड़ा स्टे कर लेते हैं। बाइक पर ट्रैवल करने का एक अपना ही मज़ा है और बाइक राइड मुझे वैसे ही बहुत पसंद है, तो इसीलिए हमने फिर बाइक उठाया और निकल पड़े फिर दोबारा हम। और ये रास्ते में जो है ट्रेन आ गई और इसका बड़ा ही प्यारा व्यू था ट्रेन का, तो बहुत मज़ा आया देख के। हमने कहा चलो इसको कैप्चर ही कर लें। साहिवाल आ चुके थे। साहिवाल से फिर हमने फिर बेकरी के ऊपर स्टे किया। बेकरी कुछ सही नहीं थी, फिर हम आगे गए अलफरीद बेकरी के ऊपर। इसका कुछ अच्छा था, तो हमने कहा चलो यहाँ से हम लेते हैं। फिर हमने 3-4 मिनट यहाँ पर तकरीबन 5 मिनट हमने यहाँ स्टे किया। फिर उसके बाद हम यहाँ साहिवाल से मूव कर गए उकाड़ा के लिए। उकाड़ा यहाँ से 40 किलोमीटर का डिस्टेंस है। और फिर हम इसी तरीके से हमने कहा चलो उकाड़ा में, क्योंकि हम सिटी के अंदर नहीं गए थे, हम क्योंकि बाहर से चले गए थे बाईपास से, पत्तों की भी बाईपास से हम लोग चले गए थे। और फिर इस तरह फिर हम जो है लाहौर से थोड़ा सा ही पहले यानी कि एंट्री हो जाता है लाहौर के अंदर, तो हमने यहाँ पर एक स्टे किया। हमने कहा चलो, एक बाबा जी ने अपना स्टॉल लगाया हुआ था, उनके पास फिर हम थोड़ी देर के लिए यहाँ पर बैठे। मैंने कहा मुझे स्टिंग भी नहीं है, मैंने कहा चलेगा आज। फिर हमने कहा चलो थोड़ा सा वीडियो बना लें, बाबा जी के साथ ही हाईवे के ऊपर ही बैठे हुए थे हम। और फिर हम यहाँ से निकले और हम सीधा लाहौर पहुँच गए लिबर्टी चौक के ऊपर। इसके बाद हम आपको अपना नेक्स्ट व्लॉग दिखाएंगे, जो हम गए थे वाघा बॉर्डर के लिए।